ये गाना अपने उस दोस्त को भेज दो जिसका मिलना तुम्हारे लिए अनएक्सपेक्टेड था, पर अब वो तुम्हारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। एक दिन यारा हम ऐसे मिल जाएंगे, कब भूलेंगे हम और मुस्काएंगे। मैंने सोचा न था तेरी मेरी यारी होगी इतनी हंसी, ना किसी की हुई होगी जितनी कभी मैंने सोचा न था।